हेलो फ्रेंड, मैं सौरभ सुमन। आपका मेरे यूट्यूब चैनल आओ सीखें फिर से स्वागत है। आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ मास्टर रीजनिंग बुक, जो ग्रेजुएशन लेवल और इंटर लेवल का है। ये आपको कंपटीशन के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाला है। ये मुझे लगभग 388 रुपये का पड़ा है। मैंने इसे फ्लिपकार्ट से परचेज़ किया है। आप इसका लोगो भी देख सकते हैं। आज मैं इसी का अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। आपने इस टिब्बा को काटता हूँ। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को कैसा लगा आपको कमेंट में ज़रूर बताएं। जैसे ज़्यादा नहीं काटता हूँ, ऐसे निकाल लेता हूँ। तो मुझे 388 रुपये का पड़ा है। ये देख सकते हैं, बुक एकदम मोटा है लगभग। ठीक है, अब मैं इसको यहाँ से काटता हूँ, ऐसे काटता हूँ। ठीक है, ठीक है। किताब इतना मोटा है, लगभग 3 उंगली का मोटा, बहुत मोटा। ठीक है, इसका आप मार्केटिंग प्राइस देख सकते हैं, 650 रुपया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर 650 रुपया है। बाकी इस बुक में आपको बहुत बेनिफिट होगा। आपको एक बुक खरीदने से ग्रेजुएशन लेवल और इंटर लेवल का हर तरह का इसमें क्वेश्चन है। मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा, मेरे चैनल की तरफ से आपको यही रिकमेंड रहेगी। ठीक है दोस्तों, अब देख ही लिए बुक कैसा है, और आपको अगर अच्छा लगे तो आप भी खरीदिए बुक। और आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। धन्यवाद।